आज हमारे पास WD कंपनी की 2 टेराबाइट हार्ड डिस्क आई थी। इस हार्ड डिस्क में क्लिकिंग साउंड आ रही थी। हमने इसे क्लीन लैब में खोलकर स्पेशल टूल्स की मदद से डायग्नोसिस प्रोसेसिंग शुरू की। डायग्नोसिस में पता चला कि डिस्क की एक प्लेट पर स्क्रैच था। अगर प्लेट पर स्क्रैच होता है तो डेटा रिकवरी पॉसिबल नहीं होती। अगर आपकी हार्ड डिस्क में भी क्लिकिंग साउंड आ रही है तो आप घर पर हार्ड डिस्क को न खोलें। हार्ड डिस्क सिर्फ क्लीन लैब में ही खोलना होता है, क्योंकि एक छोटी सी गलती से बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। अब घबराने की जरूरत नहीं है। उस्मान डेटा रिकवरी लैब जरूर विजिट करें। एड्रेस: एशियन कॉम्प्लेक्स नियर सिटी बस स्टैंड, सुपरमार्केट, गुलबर्गा।